केते पक्षी को केते स्वर। दर्शक बंधु आपण जानती सृष्टिर सबु पक्षी स्वर काकली राब कलरव सब अलग अलग। कहा स्वर कहा भली नुह। दर्शक बंधु आज आम आपण एमती एक भिडियो प्रस्तुत करूँ जहां देखिले आपण जानीपारे केउ पक्षी केमिति स्वर। भिन्न भिन्न पक्षी किभली भिन्न भिन्न स्वर। तेज दर्शक बंधु केमिति लागला आज वीडियो आमको निश्चय जनातु आम कमेंट बॉक्स रे। आउ सब्सक्राइब करंतु अनुपम भारतर यूट्यूब चैनल को।